नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे वायरल फीवर के बारे में। वायरल फीवर या सर्दी खांसी बुखार होने पर कौन सी दवाई दी जाती है, इसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को स्किप न करिए ताकि आपको अच्छे से सभी जानकारी समझ में आ सके। सबसे पहले बात करते हैं सर्दी या कॉमन कोल्ड की। यदि किसी को केवल सर्दी हो तो सर्दी जब होता है तो उसमें 3-4 सिम्टम दिखाई पड़ते हैं, जैसे छींक आना, नाक बहना, नाक बंद रहना, हल्का फीवर या हल्का हेडेक, बॉडी एक, ये सिम्टम दिखाई पड़ते हैं। तो उसके लिए ऐसी मेडिसिन मेडिकल स्टोर्स में मिलती है जिसमें तीनों सिम्टम के लिए दवाई मिली रहती है। एंटी एलर्जी, डीकंजेस्टेंट, एंटीपायरेटिक, तीनों दवाई साथ में मिली हुई रहती है, जैसे कि फेब्रेक्स प्लस, लेमोलेट, सिनारेस्ट इत्यादि दवाई एक गोली दिन में 2 बार 5 से 7 दिन तक दी जाती है। साथ में इम्यूनिटी पावर बढ़ाने के लिए विटामिन सी की दवाई जो मेडिकल स्टोर्स में लिम्सी या सेलिन नाम से मिलती है, उसको भी 3 से 5 दिन तक साथ में दिया जाता है। यदि किसी को सर्दी के साथ में खांसी भी हो तो उसके लिए कफ सिरप्स आती है मेडिकल स्टोर में, जिसमें सर्दी और खांसी दोनों की दवाई मिली रहती है। यदि सूखी खांसी हो तो उसके लिए क्लोरफेनिरामिन मिलेट, फिनाइलोइफेडिन और डेक्स्ट्रोमेथार्फेन मिला हुआ कफ सिरप आता है, जैसे कि जेडेक्स, इफेड्रेक्स, टस्क्यूडीएक्स, ब्रिलिंगटस इत्यादि सिरप मेडिकल स्टोर्स में मिलती है, जिसको 10 ml दिन में 2 बार या 3 बार 5 से 7 दिन तक दिया जाता है। यदि किसी को बलगम वाली खांसी हो तो उसके लिए ब्रोमहेक्सिन, एम्प्रोक्सोल या गुफेंसिन मिला हुआ कफ सिरप दिया जाता है, जो बलगम को ढीला करके बाहर निकालती है। साथ में सर्दी के लिए एंटी एलर्जिक भी उसमें मिला रहता है, या नहीं हो तो साथ में अलग से सिट्रीजिन टेबलेट आप दे सकते हैं, जैसे कि एम्ब्रोडिल प्लस सिरप हो गया, ब्रोजेडेक्स, टस्क्यूएक्स इत्यादि दवाई या सिरप मेडिकल स्टोर्स में मिलती है, जिसको भी 10 ml 5 से 7 दिन तक दिया जाता है। साथ में कोई भी एंटीबायोटिक जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन के लिए अच्छा काम करे, जैसे कि एमॉक्सिसिलिन 500 mg दिन में 3 बार 3 से 5 दिन तक दिया जाता है। एजिथ्रोमाइसिन 500 mg ओडी दिन में 1 बार 3 दिन या 5 दिन तक दिया जाता है। यदि किसी मरीज़ को सर्दी, खांसी और बुखार तीनों हो, बुखार ज़्यादा हो, तो उस कंडीशन में सर्दी और खांसी के लिए जो सिरप देंगे उसी के साथ में ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स, जैसे कि क्विनोलोन्स ग्रुप की सिप्रोफ्लॉक्सेसिन या ओफ्लॉक्सेसिन, या फिर सिफलोस्पोरिन ग्रुप की सिफिक्जिम, सिफोडॉक्सिम इत्यादि दवाई 3 से 5 दिन तक सुबह शाम एक गोली दिया जाता है। बुखार के लिए पैरासीटामॉल 650 mg जो डोलो 650 mg नाम से मेडिकल स्टोर में मिलती है, या फिर सुमो 650 mg के नाम से मेडिकल स्टोर में मिलती है, उसको 1 गोली दिन में 3 बार 3 से 5 दिन तक साथ में दिया जाता है। या फिर निमेसुलाइट और पैरासीटामॉल की कॉम्बिनेशन वाली मेडिसिन जो निमूसेट, निसिप प्लस, सुमो नाम से मेडिकल स्टोर्स में मिलती है, तो उसको भी 3 से 5 दिन तक साथ में दी जा सकती है। साथ में मल्टीविटामिन की टेबलेट जैसे कि न्यूरोपियान 4, पोवाडेक्स, विकासुल इत्यादि भी 3 से 5 दिन तक दिया जाता है। एसिडिटी न हो उसके लिए रेनिटिडिन 150 mg जो सिलाक नाम से या रेंटेक नाम से मेडिकल स्टोर में मिलती है, उसको सुबह शाम 3 से 5 दिन तक साथ में दिया जाता है। या फिर ओमेप्राजोल या पेंटोप्राजोल या डेपेप्राजोल 20 मिलीग्राम की गोली दिन में 1 बार 3 से 5 दिन तक दिया जाता है।
इन सारी दवाइयों का जो डोज है जो मैंने बताया है वो एडल्ट के लिए है, 14 साल से ऊपर के लिए। यदि 14 साल से नीचे की मरीज हो, यह डोज आधी कर दी जाती है। यदि 1 से 5 साल तक का कोई बच्चा हो तो उसके लिए कफ सिरप के साथ में बाकी अन्य दवाइयों का भी सिरप आती है, तो उसको 5-5 ml दिन में 2 बार 5 से 7 दिन तक दिया जाता है। यदि 1 साल से छोटे बच्चे तो उनके लिए ड्रॉप्स आते हैं, तो उनको 5 बूंद, 10 बूंद या 20 बूंद एज के अकॉर्डिंग दिया है। मरीज़ को भाप लेने, बेड रेस्ट करने, गर्म पानी पीने और हल्का भोजन करने की सलाह दी जाती है, जिससे सर्दी, खांसी, बुखार या वायरल फीवर 3 से 5 दिन में आसानी से ठीक हो जाता है। यदि 3 से 5 दिन में वायरल फीवर ठीक ना हो तो उस कंडीशन में आप पैथोलॉजी लैब में अपना एमपीवी टेस्ट, सीबीसी इत्यादि सब टेस्ट कराएं और उसके आधार पर यदि आपको टाइफाइड या मलेरिया हो तो किसी अच्छे से स्पेशलिस्ट डॉक्टर के पास जाकर उसका अच्छे से इलाज कराएं। तो वायरल फीवर के बारे में यह छोटी सी जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं, और यह जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।